क्या आपने कभी सोचा है कि सड़क किनारे पड़े पुराने टूटे फूटे ऑनल टिन्स आखिर जाते कहाँ हैं? जो डिब्बे एक बार इस्तेमाल होने के बाद बेकार समझे जाते हैं, उन्हीं स्क्रैप टिन्स को बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में फिर से नया जीवन दिया जाता है। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे एक ऐसा अमेजिंग रिसाइकलिंग प्रोसेस जहां जंग लगे पुराने कुकिंग ऑयल और पेंट टिन्स को मैसिव मशीन्स और स्किल्ड वर्कर्स की मदद से मेटल प्रोडक्ट्स में बदला जाता है। कैसे इन डिब्बों को साफ किया जाता है, कैसे कटिंग, प्रेसिंग और रीशेपिंग की जाती है, और कैसे टनों स्क्रैप मेटल को दोबारा इस्तेमाल लायक बनाया जाता है, ये सब देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आज आप देखने वाले हैं स्क्रैप से प्रोडक्ट बनने का पूरा फैक्ट्री प्रोसेस।